रखवा देगा कहीं पे भी रख देगा। इसने तो अभी वो एंट्री कर दी ना, वो टच करके हमने एंट्री कर ली होगी, आई कार्ड टच करके इसकी तो अटेंडेंस हो गई होगी आज की हो गई नहीं को उसकी तो क्यों टेंशन लेती है, वो कोई खास बात नहीं, लेकिन हाँ पहुंच गया। फिर भी तू और फोन कर लियो, चाहे आगे पीछे करती रही और 10-20-50 रुपए लग जाए, उसको कह दियो 100-200 रुपए का फिर टप टाइम डलवा ले, तसल्ली रखो बस। कोई ऐसे पहुंच गया, दोस्त साथ में घूमना है, उसने अपना काम छोड़ के इसके साथ आ रहा है, वो वहाँ पे पहले ही बैठा है, उसको बड़ा काम है जो यार ऐसा। फिर भी देखो, फिर भी आ गया, बस आ गया, जो कुछ भी इसको हौसला वैसे ऑटोमेटिकली दोनों हो गए, बस दोनों हो गए, बस हाँ, हौसला मिल गया, ये सारी चीजें हो गई। बेटा पहले इतना बड़ा छेद नहीं करा है, सफेदी करा लो, नहीं तो मैं और बड़ा कर दूंगा छेद। वो देखो करा मेरी सफेदी गिर गई। करा मेरे को खाने थी। चलो भाई हम तो चले। टिफिन डाल लिया क्या? है? टिफिन डाल दिया। एक तुम जो है ना कोई किसी चीज से इसके जल के छींटे मारो सारे घर में। अच्छा नवरात्रि का होता है। कितनी बड़ी सफेदी खा रहा है, अभी तो कोई पुच्ची का भी जवाब नहीं देगा ही मेरी। क्या हुआ, मैं बीच में क्यों बोल रही हूँ? ये खाने में मगन हो रहा है, मेरा इसको पुच्ची करने का मन कर रहा है। आवाज रिकॉर्ड हो रही है, मेरी गंदी वाली आवाज है। पूरा पूरा कितना वो मचा रहा, इतना बड़ा छेद बना दिया, अच्छा लग रहा है क्या? देख तो कपड़ा उतरवाए जा रही है इस हरामजादे से।